So, hello everyone. In last session, we covered February, some of the news from the February current affairs. And today we are going to continue the remaining topic from the February. So, just take a recap of previous session. That is personal news we covered, that is habitat loss, failed leopards. Leopards ka population kam hua tha in last few 100 years में तो वो हमने देखा है. उसके बाद ग्लोबल कंजर्वेशन लिस्ट, उसमें अपडेशन के लिए एलिफेंट एंड ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अपडेट करना था एट द कॉप 13 ऑफ सीएमएस. उसमें ये डिसीजन हुआ था या फिर इंडिया ने रिकमेंड किया था कि कॉप 13 जो इंडिया में हुआ था सीएमएस का कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज, तो जो गुजरात में हुआ था वहां पे हम एफर्ट्स ले रहे थे कि एलिफेंट एंड बस्टर को इंक्लूड करें. उसके बाद हमने सम ऑफ द प्रीवियस मंथ में देखो आप डिटेल्स देखे थे एलिफेंट सेंसस रिलेटेड एंड ग्रेट इंडियन बस्टर रिलेटेड. डिटेल इंफॉर्मेशन आपको प्रीवियस कुछ स्लाइड्स में मिल जाएगी, ठीक है, तो वहां से आपको देखना है. उसके बाद सीएमएस मीटिंग एग्जैक्टली क्या है क्या नहीं वो सब हमने देख लिया यहाँ पे, ठीक है, तो वो ऑलरेडी हमारा कवर्ड है. नेक्स्ट हमने देखा है कि एग्जैक्टली माइग्रेटरी स्पीसीज क्या होता है, ठीक है, तो वो भी हमने यहाँ पे कवर्ड करके लिया था. उसके बाद एक टॉपिक रिमेनिंग था और आज हम वो देखने वाले, दैट इज स्टेट ऑफ इंडियाज बर्ड 2020 रिपोर्ट जो कॉप 13 सीएमएस में डिक्लेयर हुआ था. सो देर आर टू न्यूज फ्रॉम दीज कन्वेंशन, सो दैट आर बर्ड सीट ऑन स्टेट ऑफ इंडियन बर्ड्स फेब्रुअरी 19 की बात है. सो बर्ड डाइवर्सिटी इन इंडिया मस्ट बी प्रोटेक्टेड फॉर कल्चरल एंड इकोलॉजिकल रीजन. एंड सेकेंड न्यूज ये था कि इंडियाज बर्ड सफरिंग ड्रामेटिक पॉपुलेशन डिक्लाइन वॉन्स साइंटिफिक रिपोर्ट. सो ये दो न्यूज यहाँ पे थी. तो देखते हैं क्या है ये न्यूज. तो स्टेट ऑफ इंडियाज बर्ड 2020 वॉज रिलीज इन 13th कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज in the convention of conservation of migratory species of wild animals, so which taking place in Gujarat, Gandhinagar mein already hua hai matlab, so it's already done. So first such assessment ye tha, jo yahan pe ye report tha. So usme almost 867 birds ko track kiya tha. Uske kuch yahan pe points diye aapko go through karna hai yahan se. Next is first of its kind analysis was carried out jointly by 10 research and conservation organization across the India. So, ऐसे 10 researchers से and conservation organization से उनके through ये conduct हुआ है report. उसके बाद online platform एक bird का develop किया है citizen scientist data to access distribution and trends of common Indian birds. उसके बाद Cornell University Laboratory of Ornithology hosts the app eBird. And second, while its India-specific portal is curated and customized by the Bird Count India. ये तो ऐसे कुछ apps वगैरह है, so ये भी आपको check करना है. So ये report पे हम directly आते हैं. Report में क्या mentioned है? तो report says some of the increasing trend also. Decline तो show किया है, but increase भी है. The species that have shown increase in numbers, so those are rosy starling, feral pigeon, glossy ibis, plain prinia and the ashy prinia. So inka increase hua hai. Decline kiska hua hai? That are the greatest decline of the raptors, migratory shorebirds, habitat specialists, some of the yahan pe aur bhi include kiye jaise white rump vulture, recherche pipit, Indian vulture. So please go through this because ye decline mode pe hai. So maybe yahan pe question ban sakta hai. कैटेगराइजेशन ऑफ बर्ड जनरली ये रिपोर्ट में कैसे किया गया था, तो दैट इज 101 स्पीसीज एज हाई कंसर्न, 319 स्पीसीज आर मॉडरेट कंसर्न एंड 442 आर लो कंसर्न. सो ये भी हो सकता है कि थ्री कैटेगरीज में हाईएस्ट नंबर किसमें है, तो लो कंसर्न में, नॉट ऑन द हाई कंसर्न. सो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल्सो. आउट ऑफ दिस स्पीसीज कैटेगरीज हाई कंसर्न इज ऑलमोस्ट 1/4 यहाँ पे दिख रहा है हमको, या 26% are classified globally IUCN as least concern. ठीक है, so
26% are classified globally by least concern. So next is the bird watching jo report hai. So in last 5 years, decline in numbers according to the state of birds 2020, state of India's birds 2020 report. Interestingly, 7 of the top 10 such species were labeled as being least concern, not focused on the species conservation by the IUCN. So over the half 261 bird species whose population were tracked over the last 25 years, decline in numbers. So ये भी हमें देखना है कि exactly report में क्या बोला गया है. So maybe इस पे भी question बन सकता है. So long term decrease किसका हुआ है? तो mostly vultures are there. आपको यहाँ पे पिक्चर भी प्रोवाइड किया गया है. तो लॉन्ग टर्म डिक्रीज इनका हुआ है, दैट आर द वर्चर्स. शॉर्ट टर्म डिक्रीज में अगर देखा जाए तो वो है सिंगिंग बुश लार्क्स. सो दीज आर द सिंगिंग बुश लार्क्स जिनका शॉर्ट टर्म डिक्रीज हुआ है. सो ये दो भी अगर आप देखते हो तो भी मोर देन इनफ है, बट और भी देखना है. सम ऑफ द जस्ट ओवरलुक कर देना, रॉजी स्टारलिंग एक है, उनका भी लॉन्ग टर्म इंक्रीज हुआ है. सॉरी इंक्रीज में ये डेटा है, लॉन्ग टर्म इंक्रीज एंड शॉर्ट टर्म इंक्रीज. बट मुझे लगता है कि डिक्रीज पे थोड़ा फोकस करो, जहां पे क्रिटिकल होती है सिचुएशन तो वो इम्पोर्टेंट हो सकता है. सो करंटली कितने स्पॉटेड व्हाइट स्पॉटेड वल्चर, देन रिचर्ड पिपिट एक्सेट्रा, यहाँ पे उनके स्पॉट्स दे, तो जस्ट स्टॉप द वीडियो एंड थरोली आपको ये पढ़ना है. सो नेक्स्ट इज इंडियन पीफॉल पीकॉक, इंडियाज नेशनल बर्ड. द नंबर ऑफ इंडियाज नेशनल बर्ड द इंडियन पीकॉक, ये हमारा नेशनल बर्ड है, has increased dramatically over the past few decades. तो ये increase हुआ है, ठीक है? तो उसको please याद रखो कि ये bird watch report में Indian peafowl या फिर peacock इसका number increase हुआ है. And bird expanding its range also means इनका distribution भी increase हो रहा है. And penalties, poaching, इनके लिए जो conservation efforts लिए गए थे, so that's why ये number अभी increase हो रहा है. एंड ये अभी IUCN के लिस्ट में इंडियन पीफॉल कौन सा है, लीस्ट कंसर्न में आता है. नेक्स्ट इज हाउस स्पैरो. हाउस स्पैरो हैज बीन फाउंड टू बी द स्टेबल अक्रॉस द कंट्री, मतलब इनका ज्यादा कुछ डिक्लाइन है, इंक्रीज नहीं है, विच इज द स्टेबल वन. ऑल्दो डिक्लाइन इन द मेजर सिटीज, सो थोड़ा सा डिक्लाइन हुआ है सम ऑफ द सिटीज में. एंड इट इज स्टेट बर्ड ऑफ दिल्ली, हाउस स्पैरो. सो प्लीज टाइप ऑन गूगल दैट इज हाउस स्पैरो एंड सी सम इमेजेस सो दैट यू कैन रिमेंबर इट for the long time. So please आपको इसके images देखना है. Then the reason for the decline include decreasing insects population, means उनका prey थोड़ा सा कम हुआ है, nesting sites के issues हो रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे decline दिख रहा है major cities में. Next is Indian vulture. इनका जैसे मैंने previously discuss किया कि population decline हुआ है, ठीक है? तो वो population decline आपको check करना है, means drastically decline हुआ है, तो Indian vultures आपको याद रखना है. एंड उसके रीजंस भी है कि एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग डाइक्लोफिनेक की वजह से ये बायोमैग्निफिकेशन होता है. एंड लास्ट टॉप प्रेडेटर इज इंडियन मींस वल्चर होते हैं वहां पे, एंड उनमें फिर डेथ का जो रेशियो है वो इंक्रीज हो रहा है. सो उसमें व्हाइट रम्प्ट वल्चर हैज सफर्ड द मोस्ट सीवियर डिक्लाइन. सो व्हाइट रम्प्ट वल्चर, ठीक है, वल्चर के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, तो उसमें व्हाइट रम्प्ट वल्चर इज मेजरली अफेक्टेड and followed by Indian vulture and Egyptian vulture also. ठीक है, तो ये दोनों देखना है कि there are multiple types of vultures, so उसमें से भी ये segregate करके ये question आपको पूछा जा सकता है. Then bustards, ये भी एक important है, because mascot था CMS का, जो India में हुआ है CMS, तो उसका mascot है Great Indian Bustard, also known as Gibby. So ये species में continuous decline दिख रहा है आपको, continuous population declines of Great Indian Bustard. सो ये भी हो सकता है, इसके रीजन वही है, पोचिंग हो सकता है या हैबिटेट लॉस है, हंटिंग हो सकता है या फिर स्लो ग्रोथ ऑफ रिप्रोडक्शन एक्सेट्रा. तो दीज आर द सम ऑफ द रीजन फॉर द डिक्लाइन. देन वाटर बर्ड्स, इट शोज ओवर अ लॉन्ग टर्म डिक्लाइन. सो इसमें हमने अभी प्रीवियसली देखा था कि लॉन्ग टर्म डिक्लाइन ऐसे कैटेगरी की है, तो वहां पे उनमें लॉन्ग टर्म डिक्लाइन हुआ है. विच माइग्रेटरी शोर बर्ड्स एंड गल्स एंड टर्न्स अपीयर्स टू हैव डिक्लाइंड द मोस्ट. ठीक है, तो ये इतना भी कर लेते हो आप कि वाटर बर्ड्स ये लॉन्ग टर्म डिक्लाइन है, सो इट इज गोइंग टू बी मोर देन इनफ. नेक्स्ट इज द अबंडेंस ऑफ इंडेक्स 12 एंडेमिक स्पीसीज इंक्लूड द नीलगिरी पिपिट, देन नीलगिरी थ्रश एंड सेवरल शोला किलीज ऑफ द वेस्टर्न घाट. ये 75% तक
डिक्लाइन हुआ है सिंस 2000. सो लास्ट 20 इयर्स में इनका 75% तक डिक्लाइन हुआ है नीलगिरी पिपेट या नीलगिरी के वेस्टर्न घाट के आसपास जो सम ऑफ द बर्ड स्पीसीज है उनका. मोस्ट इंपॉर्टेंट नेक्स्ट पॉइंट है दैट इज हॉटकस हॉटसन्स बशेट. ये जो विंटर में मोस्टली मंगोलिया से माइग्रेट होता है चाइना मंगोलिया रीजन से जहाँ पे हार्श विंटर होता है तो इसलिए ये माइग्रेट करते हैं साउथवर्ड एंड देन वो आते हैं तराई रीजन के आसपास यूपी बिहार में एंड सम ऑफ द नॉर्थ ईस्ट स्टेट में. सो उनके नंबर ड्रास्टिकली कम हुए. ठीक है तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट है. एंड दिस लुक लाइक सम लाइक दिस बर्ड हम देख सकते हैं तो प्लीज सी दिस पिक्चर. तो ये है हॉटसन्स बशेट जो माइग्रेट करता है विंटर में फ्रॉम मंगोलिया. तो इनका नंबर ड्रास्टिकली कम हुआ है इनका पॉपुलेशन. सो दीज आर द की रिकमेंडेशंस फ्रॉम द बर्ड वॉच रिपोर्ट. सो अपडेटिंग ऑफ ग्लोबल एंड नेशनल प्रायोरिटीज यूजिंग कंजर्वेशन असेसमेंट फंड कंजर्वेशन एफर्ट्स ऑन हाई कंसर्न स्पीसीज हैबिटेट वेयर स्पीसीज हैव डिक्लाइंड सपोर्ट मॉनिटरिंग एफर्ट्स बाय सिटीजन साइंटिस्ट एंड रिसर्च प्रमोट कोलैबोरेशन बिटवीन रिसर्च एंड पब्लिक एट लार्ज. तो ये आप मेंस में अगर कुछ आता है माइग्रेशन रिलेटेड अगर माइग्रेटेड स्पीसीज के कंजर्वेशन रिलेटेड सो यू नीड टू गिव दिस रिकमेंडेशन बाय द रिपोर्ट. ओके सो इंडियन पेंगोलिन ऑलरेडी हमने देखा था. दिस सम ऑफ द प्रीवियस टॉपिक जो हमने अभी डिस्कस किया बर्ड वॉच का तो वो टॉपिक रह गया था हमारा लास्ट लेक्चर में इसलिए हम कंटिन्यू किया था उसको. और नेक्स्ट ये इंडियन पेंगोलिन ऑलरेडी कवर्ड है हमारे प्रीवियस लेक्चर में तो इसलिए हम इसको स्किप करते हैं. देन भवानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो ऑलरेडी बफर पार्ट है बफर जोन का पार्ट है साइलेंट वैली नेशनल पार्क के तो वो भी हमने कल देखा है. उसके बाद स्ट्रॉबेरी फिंच भी हमने कल देखा है वो भी हो गया था हमारा. उसके बाद MM वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दैट इज मलाई माधवेश्वर महादेश्वरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सून टू बी टाइगर रिजर्व मीन्स टाइगर रिजर्व को उसको कन्वर्ट करना है और NTCA जैसे इसको परमिशन दे देता है तो डेफिनेटली इट इज गोइंग टू बी अ टाइगर रिजर्व. सो उसको उतने प्रोटेक्शन मिल जाएगी लाइक कर्नाटका में और जैसे 5 है तो सेम वैसे उनको प्रोटेक्शन मिलेगा. सो हमारे प्रीवियस सम ऑफ द लेक्चर्स में हमने ऑलरेडी टाइगर रिजर्व डिस्कस किया तो प्लीज गो थ्रू दोज लेक्चर्स ऑल्सो. नेक्स्ट इज द टाइगर व्हाट इज द ग्रांटेड द टाइगर रिजर्व स्टेटस. इट इज बिकॉज दिस यूनिक ज्योग्राफिकल जोन आई थिंक हमने ये कल ये कवर किया था दैट इज द ब्रिज बिटवीन वेस्टर्न घाट एंड ईस्टर्न घाट. MM जो टाइगर रिजर्व है मलाई महादेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो टाइगर रिजर्व होने वाला है तो उसके लिए शायद ये पॉइंट कल हमारा रह गया था तो बस इसको अपडेट करना है आपको. दैट इज ब्रिज बिटवीन द वेस्टर्न घाट एंड ईस्टर्न घाट. ठीक है तो ये इंपॉर्टेंट एरिया है जैसा आपको पता है कि वेस्टर्न घाट एंड ईस्टर्न घाट मर्ज कहाँ पे होते हैं नीलगिरी हिल्स में. सो वैसे ये ब्रिज कर रहा है वेस्टर्न घाट एंड ईस्टर्न घाट को. सो इट इज गोइंग टू बी इम्पोर्टेंट. द सेंचुरी विल बी रीनेम्ड एज द मलाई महादेश्वरा हिल टाइगर रिजर्व MMHTR स्प्रेड अक्रॉस मलाई महादेश्वरा रिजर्व फॉरेस्ट के आसपास आता है हनूर रिजर्व फॉरेस्ट एंड यदि यहाँ रिली रिजर्व फॉरेस्ट तो ऐसे कुछ एरियाज है यहाँ पे. उसके नॉर्थ साउथ कल हमने कुछ मैप्स में देखा था कि कौन से और नियर बाय टाइगर रिजर्व्स एंड सेंचुरीज है वो ऑलरेडी हमने कल लास्ट लेक्चर में देखा है. सो प्लीज गो थ्रू दिस इफ यू डोंट रिमेम्बर दैट पॉइंट्स. नेक्स्ट इज केरला के आइलैंड्स हमने देखा था CRZ क्या होते हैं वगैरह सब हमने ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था. यू कैन स्टॉप दिस वीडियो एंड ऑल्सो गो थ्रू दिस पॉइंट जो CRZ 1 एग्जैक्टली क्या होता है 2 क्या होता है 3 क्या होता है 4 क्या होता है ऑल इज गिवन. एंड शैलेश नायक कमेटी भी प्लीज देख लेना बिकॉज रिसेंटली CRZ में अपडेशन हुआ है नोटिफिकेशन में जैसे कि 50 मीटर्स टू 20 मीटर्स हमने रेड्यूस किया है तो वो प्लीज याद रखो उसको पढ़ना ही आपको. उसके बाद ये भी हमने कवर किया था कि RO सिस्टम बैन किया जाएगा बार किया जाएगा डोमेस्टिक RO सिस्टम वेयर टैप वाटर मीट्स BIS नॉर्म्स. तो BIS नॉर्म जहाँ पे मीट होता है तो वहां पे मोस्टली जो डोमेस्टिक एरियाज में या सिटीज में जो RO प्यूरिफायर वाटर सिस्टम से तो उनको हम बैन करेंगे बिकॉज उनमें मिनरल कंटेंट कम हो जाता है सॉल्ट कंटेंट कम हो जाता है TDS जो है वो और डिक्लाइन डिक्रीज हो जाता है सो दैट द वाटर डोंट हैव द प्रॉपर मिनरल वैल्यूज. सो उतने प्रॉपर मिनरल मिनिमम मिनरल वैल्यूज रहने के लिए हमने ये बैन कर दिया था ये दिल्ली के लिए
तो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल्सो. BIS क्या होता है वो भी देख लेना, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, उसके लिए पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइडेड है. देन अब स्टार्ट करते हैं हमारे रिमेनिंग पार्ट से, दैट इज CPCB पुल्स अब 14 कोल प्लांट्स. सो CPCB ने 14 थर्मल पावर प्लांट्स, ये जो इन पे टारगेट रखे गए थे कि आपको December 31, 2019 तक एक डेडलाइन दिया गया था उनको कि आपको सम ऑफ द परसेंटेज लिमिट करना है सल्फर डाइऑक्साइड इमिशन. सो दे आर नॉट एबल टू अचीव दैट टारगेट. सो उनको अब क्या किया जाएगा कि उनको बंद किया जाएगा. सो ये जो CPCB पुल्स अब 14 कोल प्लांट्स है, सो उनके बारे में हम देखते हैं अभी. तो टू लिमिट पर्टिकुलेट मैटर, तो अगर बैकग्राउंड क्या है इसका वो भी देखना है. तो टू लिमिट द पर्टिकुलेट मैटर्स सल्फर डाइऑक्साइड नाइट्रस ऑक्साइड इमिशन फ्रॉम द थर्मल पावर प्लांट्स, इंडिया पुट इन प्लेस फेज आउट अप्रोच दैट डायरेक्ट्स 440 कोल फायर्ड यूनिट्स रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑलमोस्ट 166,000 मेगावाट ऑफ पावर टू पुट इन प्लेस मेजर टू लिमिट बाय December 2022. ठीक है, तो ये जनरल मतलब कंक्लूसिवली कॉम्प्रेहेंसिवली बहुत सारे ऐसे 440 प्लांट्स है एंड जो नियर बाय सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट साइट्स आते हैं या जहाँ पे ज्यादा पोल्यूशन है तो उनके लिए टारगेट थोड़े कम दिए थे कि लाइक दिल्ली है फॉर एग्जाम्पल, जहाँ पे आप हिस्टोरिक प्लेसेस है या फिर ताजमहल वगैरह है. तो देखो यहाँ पे दिया है कि 11 प्लांट्स इन 300 किलोमीटर रेडियस ऑफ द दिल्ली वेयर टू कम्प्लाई December 2019. तो इसके ही कंसर्न में था वो, ऑफ द पुअर एयर क्वालिटी इन द सिटी एज वेल एज द सराउंडिंग गैंजेटिक प्लेन. सो इसके नियर बाय जो भी एरियाज है ऑलमोस्ट 300 किलोमीटर का रेडियस है, तो उन्होंने अगर ये उनके लिए थोड़े से शॉर्ट टारगेट थे 19 का टारगेट था, तो इसके लिए अभी उन्होंने ये अचीव नहीं किया तो उनको बंद किया जाए. तो ये अभी तक बाकी वैसे 40 जो कोल प्लांट्स है उनके लिए थोड़ा टारगेट बढ़ा है, दैट इज 22 का टारगेट है. सो वी होप कि वो तब तक कम करेंगे. सो नेक्स्ट इज एग्जैक्टली ये कैसे कम करेंगे. सो देयर इज वन टेक्नोलॉजी दैट कैन रिड्यूस द अमाउंट ऑफ द सल्फर इमिशन ऑफ द सल्फर ऑल्सो, दैट इज फ्लू गैस डिसल्फराइजेशन, FGD टेक्नोलॉजी. तो ये क्या होता है, इट इज अ सेट ऑफ टेक्निक यूज टू रिमूव सल्फर डाइऑक्साइड फ्रॉम द एग्जॉस्ट फ्लू गैसेस ऑफ फॉसिल फ्यूल पावर प्लांट्स एंड फ्रॉम द इमिशन ऑफ अदर सल्फर डाइऑक्साइड इमिटिंग प्रोसेस. सो ये क्या करेगा कि जहां पे एग्जैक्टली इमिशन नॉड्स होते हैं तो वहां पे क्या करेगा उसको कंट्रोल करेगा, या फिर वहां से ही उसका जो डीसल्फराइजेशन जो प्लांट होगा वहां पे एस्टेब्लिश किया जाएगा. और फिर क्या होगा, इट इज अ कंट्रोल डिवाइस दैट एब्जॉर्ब्स रिएक्ट्स यूजिंग अल्कलाइन रिएजेंट टू प्रोड्यूस अ सॉलिड कंपाउंड एंड फॉर अ टिपिकल कोल फायर्ड पावर जनरेशन फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन में रिमूव 90% और मोर द SO2 इन द फ्लू गैसेस. तो ऑलमोस्ट 90% तक ये रिड्यूस करता कर सकता है सल्फर, नॉट कंप्लीटली एलिमिनेशन. यूपीएससी ऑलवेज ट्राई टू आस्क द एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स, सो प्लीज डू नॉट स्टक इन सच स्टेटमेंट्स. जस्ट रिमेंबर वन थिंग कि FGD टेक्नोलॉजी से 90% तक ही SO2 लिमिट किया जाएगा या रिमूव किया जाएगा, नॉट एलिमिनेशन कंप्लीटली. सो एज पर द सेंटर फॉर साइंस एंड एनवायरमेंट एस्टिमेट दैट द नॉर्म्स हेल्प्स टू रिड्यूस PM इमिशन अबाउट 35%, नाइट्रस इमिशन बाय 70% एंड SO2 इमिशन मोर देन 85%, 85-90% तक वो कम कर सकता है अगर ये कंप्लीटली इंस्टॉल होता है ये प्लांट फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन. सो 2026-27 तक इतने अमाउंट में पार्टिकुलेट मैटर नाइट्रस ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड, सो ये सब हार्मफुल गैसेस कम हो सकते ये इतने परसेंटेज तक. सो नेक्स्ट इज NGT के एग्जैक्टली प्ली क्या था यहाँ पे. तो ये जो प्लांट्स कोल प्लांट जो है वो पुल अप करना है या बंद करना है, नॉन कंप्लायंस बाय द थर्मल पावर प्लांट इज ऑन गोइंग डिस्प्यूट बींग कंटेस्टेड एट द नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल. तो एग्जैक्टली उन्होंने कहा था कि ये बंद करना चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट उसपे क्या बोलता है, तो सुप्रीम कोर्ट रिगार्डिंग द एक्सटेंशन गिवन दिस टू द प्लांट, मीन्स थोड़ा बहुत एक्सटेंशन दिया था, द 14 प्लांट्स हैव बीन आस्क्ड टू एक्सप्लेन टू द CPCB व्हाई दे हैव नॉट कंपाइल्ड विद द नॉर्म्स, व्हाई एक्शन शुड नॉट बी टेकन. ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट वही बोलता है कि ये अभी तक आप नहीं कर पाए 14 प्लांट्स जो भी इनको पुल अप करना है,
तो एनजीटी ने बताया, फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि आपको उस पे एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा कि व्हाई यू आर नॉट एबल टू अचीव दिस टारगेट. सो सीपीसीबी हैज द पावर टू इम्पोज स्टीप फाइंस एंड और अ शट यूनिट अंडर द प्रोविजन ऑफ द एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसको पावर है. सीपीसीबी इन सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है या सॉरी ऑर्गेनाइजेशन है या फिर एपेक्स इंस्टीट्यूट है इंडिया में सीपीसीबी. तो ये जो बोर्ड है, इट हैज द पावर टू इम्पोज स्टीप फाइंस और शट अ यूनिट अंडर द प्रोविजन ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा. सो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल्सो. नेक्स्ट न्यूज इज Meghalaya to grant coal mining license. So Meghalaya to conduct special program for granting coal mining license. So recently NGT had banned a rat hole coal mining last year. Means jahan pe dekho open cast mining ek hota hai and rat hole means jahan pe generally downward holes create kiye jaate hain and fir baad mein uska extraction hota hai. So open and closed mining aise do parts hote hain. To open mein to itna kuch issue nahi hota hai. बट ये जो क्लोज माइनिंग होता है मींस होल रैट होल लाइक क्रिएट किया जाता है, तो वहां पे ह्यूमन लॉसेस बहुत ज्यादा हो सकते हैं कि वहां पे कुछ एक्सीडेंट्स हो जाते हैं या फिर माइंस कोलैप्स हो जाते हैं या अंडर फायर आ जाते हैं, तो वहां पे बहुत ज्यादा ह्यूमन लॉसेस हो सकती है, फैटेलिटीज हो सकती है. सो इसलिए सम ऑफ द स्पेशल प्रोग्राम फॉर ग्रांटिंग कोल माइनिंग लाइसेंस ऐसे यहाँ पे कुछ मेघालय में बताया गया था, तो देखते उस पर क्या है. So Meghalaya's Directorate Mineral Resources granting coal mining license, an NGT had banned ecologically unsafe and hazardous rat hole coal mining in Meghalaya. So on other hand, ये ecologically भी safe नहीं थे, तो इसलिए इनको mostly यहाँ पे ban किया जाएगा. ठीक है, मतलब open mining is allowed, but not this one. So mines owners continue extraction coal illegally. So ये बंद करने के बाद भी ये यहाँ पे क्या हो रहा था कि एक्सट्रैक्शन हो रहा था एंड मिशअप इन दिस एंड ये इलीगल एक्सट्रैक्शन होने पर रिसेंटली 18 में मतलब दिसंबर में 17 पीपल वर एटलीस्ट मतलब 17% लोगों की डेथ होती है. तो इसलिए फिर यहाँ पे ये न्यूज में आ जाता है कि अभी इसको बंद करना पड़ेगा. सो ऑलमोस्ट 600 करोड़ वहां पे मेघालय सरकार को इसको मिलता है, तो डेफिनेटली इनकी इकोनॉमिकल लॉसेस बहुत हो सकते हैं एंड इसके एडवर्स इम्पैक्ट उनके लोकल पॉपुलेशन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज पे हो सकता है. सो इसलिए ये इश्यू चल रहा है, तो डेफिनेटली आपको ये देखना है कि ये रीजन कहाँ पे आता है. नेक्स्ट इज सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो थ्रू इट्स ऑर्डर हैड आस्क्ड स्टेट गवर्नमेंट टू फैसिलिटेट सिस्टमैटिक सेव. तो सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि स्टेट ने सिस्टमैटिक सेव साइंटिफिक प्लान यूटिलाइजेशन ऑफ मिनरल रिसोर्स करना चाहिए एंड स्ट्रीमलाइन मिनरल बेस्ड डेवलपमेंट ऑफ द स्टेट होना चाहिए वहां पे. बट वही है कि ये रीजन कहाँ पे आता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होगा. तो प्लीज ये कोल माइंस याद रखना कि मेघालय में ईस्ट जैतिया, आपको गारो खासी जैतिया पता होगा, तो लास्ट वन ईस्ट में अगर देखा जाए तो जैतिया वगैरह रेंजेस आते हैं, तो उसके नियर बाय यहाँ पे आपको ये कोल माइंस दिखेंगे. सो ये इंपॉर्टेंट होगा ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट से. सो नेक्स्ट इज यहाँ पे अगर आप देखते हो कोल माइंस रिलेटेड अगर प्लान्स वगैरह होते हैं या फिर उसके लीज वगैरह जो होते हैं, तो वो कौन से एक्ट के थ्रू होता है, तो वो भी एक एक्ट आपको देखना है, दैट इज माइंस एंड मिनरल्स डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन एक्ट 1957. ठीक है, तो गो थ्रू दिस आल्सो. सो नेक्स्ट न्यूज इज दैट इज कावेरी डेल्टा रीजन एज अ प्रोटेक्टेड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन. सो कावेरी डेल्टा जो रीजन है, तो वहां पे स्पेशल प्रोटेक्टेड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन डिक्लेयर करना है. सो तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर यहाँ पे दिख रहे आपको, तो इट्स योर होमवर्क, देखो कौन से सीएम कौन से स्टेट के होते हैं, तो थोड़ा सा आपको वो भी चेक करना है. देन उसके बाद इट इंटेंड्स टू डिक्लेयर कावेरी डेल्टा रीजन एज अ प्रोटेक्टेड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन. तो एग्रीकल्चर जोन जो है वो डेल्टा रीजन को डिक्लेयर किया जाएगा. सो उसका बैकग्राउंड क्या है, हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेस इन द रीजन. द सेंट्रल गवर्नमेंट हैड स्टेटेड in 17 that two areas of Karikal located in Pondicherry, Neduvelsa and Tamil Nadu was awarded under the DSF, means discovered small field. So yahan pe inko ye locate karenge, aur substantially more than 700 wells have been drilled extraction of oil gas in Tamil Nadu. So it is more possibly of more reserve in the region has exploratory drilling activities surrounding the region, means iske drilling activities ki wajah se jo mostly oil related अगर आपको दिख रहा है,
तो फिर यहाँ पे जो भी एग्रीकल्चर एरियाज है, प्रोटेक्टेड एरियाज है, तो उनको अफेक्ट हो रहा है. सो इसलिए इनको हमें उसके एग्जैक्टली एग्रीकल्चर प्रोटेक्टिंग जोन में लाना है. सो देखते हैं, एग्रीकल्चर प्रोटेक्टिंग जोन इज अ प्रैक्टिस फॉलोड इन द यूनाइटेड स्टेट. तो एक्चुअली यूनाइटेड स्टेट से ये रेफरेंस आता है इसका. तो एपीजेड रेफर्स टू लोकल जोनिंग कोड्स विच इंक्लूड्स प्रोविजन सच एज लार्ज लॉट साइज requirements and use limitations to separate farming exactly to relative activities from the other land uses. ठीक है, तो ये सब यहाँ पे activities होती है. And it also helps to preserve the availability of agriculture lands for farming. Means जितने भी agriculture land है तो farm के लिए separate किए जाएंगे, not for the other development. जितना आप ऐसे coal mining होगा या फिर oil exploration कर रहे हो या waste develop कर रहे हो, तो उसकी वजह से यहाँ पे एग्रीकल्चर एरियाज हो या फिर वहां पे लोकल बायोडाइवर्सिटीज हो, सो इट इज गोइंग टू बी हार्म. सो इसको यहाँ पे कंट्रोल हो सकता है. एंड नेक्स्ट इज बाय द कंस्ट्रेनिंग नॉन एग्रीकल्चर डेवलपमेंट लैंड एंड लैंड यूजेस इन डेजिग्नेटेड एरियाज. द कावेरी डेल्टा रीजन इज इम्पोर्टेंट एग्रीकल्चर रीजन इन तमिलनाडु. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है तमिलनाडु के लिए. एंड इट इज कंसिडर एज द राइस बाउल ऑफ द स्टेट. सो एज यू नो कि इंडिया में पेरिनियल रिवर्स वैसे तो हिमालय में हमको दिखते हैं, लाइक ब्रह्मपुत्र होगा या गंगा है या फिर इंडस रिवर है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, मेजर पेनिनसुला रिवर और ऑल द पेनिनसुला रिवर आर नोन एज द सीजनल रिवर्स, नॉट द पेरिनियल रिवर्स. सो अगर ये सीजनल रिवर्स है तो देर इज वन एक्सेप्शन, दैट इज कावेरी रिवर. एंड कावेरी रिवर इज ओनली पेरिनियल रिवर ऑफ द पेनिनसुलर प्लाटू. सो इसलिए यहाँ पे दोनों भी रेनफॉल है, ऑनसेट एंड यस रिट्रीटिंग रेनफॉल. तो इसलिए यहाँ पे मेजरली राइस कल्टीवेशन होता है, तो इसलिए यहाँ पे राइस कल्टीवेशन एरिया अफेक्ट हो सकता है. सो नेक्स्ट इज अमेंडमेंट ऑफ द एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट नोटिफिकेशन. सो यू नीड टू गो थ्रू दिस बिकॉज ये आपको करना है. सो एग्जैक्टली इसके क्या हजार्ड से एक्सेट्रा, तो प्लीज गो थ्रू दिस. नेक्स्ट, सो तमिलनाडु सीएम हैज अनाउंस द कावेरी डेल्टा रीजन कंप्राइजिंग 8 डिस्ट्रिक्ट वुड बी डिक्लेयर एज द प्रोटेक्टेड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन. तो एज वी डिस्कस बिफोर कि जो भी इश्यूज हो रहे हैं वहां पे कावेरी डेल्टा पे, ऑयल एक्सप्लोरेशन होगा या अदर डेवलपमेंट इश्यूज की वजह से, तो उनको अभी क्या है प्रोटेक्शन दिया जाएगा. एंड ये जो भी एक्टिविटीज हो रही है तो उनको प्रोहिबिट किया जाएगा, सो दैट यहाँ पे एग्रीकल्चर उतना बूस्ट हो जाए. सो नेक्स्ट, यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन दिया है, तो बस आपको वो पढ़ना है कि क्या है क्या नहीं. यहाँ पे डेल्टा रीजन्स, तो इट इज गोइंग टू बी फूड सिक्योरिटी. यहाँ पे फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड हो गया अगर ये सच में प्रॉपरली इंप्लीमेंट होता है. लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे उनको मिल जाएगी अगर प्रॉपर एग्रीकल्चर यहाँ बूस्ट हो. एंड स्टेट वुड होल्ड कंसल्टेशन विद लीगल एक्सपर्ट्स वगैरह. यहाँ पे स्पेशल लेजिस्लेशन किया जाएगा टू कंट्रोल दीज इलीगल एक्टिविटीज. एंड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन स्टेटस मे नॉट अफेक्ट ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स इन तमिलनाडु. सो तमिलनाडु ये भी बोलता है अदर हैंड पे कि हम ट्राई करेंगे कि जितने भी यहाँ पे प्रोटेक्टेड स्पेशल एरिया जोन हम डिक्लेयर कर रहे हैं तो उसकी वजह से वहाँ पे अफेक्ट नहीं होगा जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं या ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है. तो हम उसको ऑन अदर हैंड मींस अदर देन दिस कावेरी डेल्टा रिवर हम अदर एरियाज उनको अवेलेबल करके देंगे. सो नेक्स्ट इज द फ्यूचर ऑफ द अर्थ 2020 रिपोर्ट. एंड दिस इज गोइंग टू बी द इम्पॉर्टेंट वन बिकॉज टाइम रनिंग आउट टू रिड्यूस द ग्रीन हाउस गैस इमिशन. सो ग्रीन हाउस गैस इमिशन ये जो हमको कम करना था. द फ्यूचर ऑफ द अर्थ 2020 ये रिपोर्ट पहले देखते कि किसने दिया. ये 5 ग्लोबल रिस्क दैट हैव द पोटेंशियल इम्पैक्ट एंड एम्पलीफाई वन अनदर इन वे द कैस्केड टू क्रिएट सिस्टमैटिक क्राइसिस हैव बीन लिस्टेड बाय द फ्यूचर ऑफ अर्थ 2020 विच वॉज रिलीज बाय द फर्स्ट इज साउथ एशिया फ्यूचर अर्थ रीजनल ऑफिस, डीवेचा सेंटर फॉर क्लाइमेट चेंज एंड इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस. सो ये तीन इंस्टीट्यूट आते हैं. तो ये तीन इंस्टीट्यूट के थ्रू ये रिपोर्ट पब्लिश किया, दैट इज फ्यूचर ऑफ अर्थ 2020 रिपोर्ट. मीन्स कि ये रिपोर्ट में क्या दिया है, द रिपोर्ट वॉज प्रिपेयर्ड विद द एम ऑफ रिड्यूसिंग कार्बन फुटप्रिंट. तो एक्चुअली ये किसके लिए किया था, टू रिड्यूस द कार्बन फुटप्रिंट एंड हॉल्टिंग ग्लोबल वार्मिंग बिलो 2 degrees Celsius by 2050. Means हमको जो भी ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है तो 2 degrees Celsius तक लिमिट करना है, बिलो 2 degrees Celsius जो इंक्रीजिंग टेम्परेचर है, तो 2050 तक लिमिट करना है. और इसको अगर लिमिट करना है सो वी नीड टू रिड्यूस द ग्रीन हाउस गैस इमिशन. बट अगर देखा जाए तो टाइम रनिंग मीन्स
टाइम जा रहा है बट जितने अचीव करना है हमको तो उतना हम अचीव नहीं कर पा रहे ये टारगेट्स. सो यही कंसर्न है. एंड द रिपोर्ट इज ऑल्सो रिलीज बाय कस्तूरी रंगन फॉर्मर चेयरमैन इसरो. ये हम उस ये इसके बारे में हम थोड़ा सा बाद में देखते हैं आगे, ठीक है. तो प्लीज रीड एंड रिवाइज ऑल दिस थिंग बिकॉज ये इम्पोर्टेंट होगा कि कौन से इंस्टीट्यूट्स ने या ऑफिसेस ने इसको पब्लिश किया है एंड रिपोर्ट का नाम क्या है, ठीक है. सो नेक्स्ट इज द रिपोर्ट रिलीज बाय कस्तूरी रंगन फॉर्मर चेयरमैन ऑफ इसरो एंड दे लिस्ट 5 ग्लोबल रिस्क. तो इसमें कौन से 5 ग्लोबल रिस्क है, मे बी ये क्वेश्चन बन सकता है. विच ऑफ द फॉलोइंग आर कम्स अंडर द ग्लोबल रिस्क एंड द रिपोर्ट रिलीज बाय द कस्तूरी रंगन के कस्तूरी रंगन, ठीक है. तो उसमें कौन से क्राइसिस दिए यहाँ पे. तो फर्स्ट इज वाटर क्राइसिस उसमें शो किया है. सेकेंड फेल्यूर ऑफ क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन एंड अडाप्टेशन एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स मेजर बायोडायवर्सिटी लॉस एंड इकोसिस्टम कोलैप्स एंड फूड क्राइसिस. तो ऐसे टोटल 5 यहाँ पे क्राइसिस शो किए है. सो प्लीज ये पूरा रट्टा मारना है आपको एंड पढ़ना है बिकॉज इस पे क्वेश्चन बन सकता है. नेक्स्ट इज इसके बिहाइंड सम ऑफ द बायोडायवर्सिटी एंड क्लाइमेट चेंज पॉइंट्स आते हैं कि टाइम इज रनिंग आउट टू रिड्यूस द ग्रीन हाउस गैस इमिशन एक्सेट्रा. तो जितना हमने टारगेट रखा था तो वी आर नॉट एबल टू अचीव दिस टारगेट एंड जो भी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2 इन एटमोस्फियर इज मोर देन 415 ppm. तो इतना हमको अभी तक दिख रहा है मतलब, और लास्ट 5 ईयर्स में देखते हैं 4 to 5 ईयर्स में द वार्मेस्ट रिकॉर्ड ओवर लैंड एंड ओशन सिंस 1880. मीन्स हमको करना है कम ग्लोबल वार्मिंग बट एक्चुअल में क्या हो रहा है 1880 के बेसलाइन से अगर देखा जाए तो लास्ट 4 to 5 ईयर्स आर द वार्मेस्ट वन. मतलब हम अभी टाइम रनिंग हो रहा है बट हम ये अचीव नहीं कर पा रहे. सो ये रिपोर्ट में इम्पोर्टेंट ये है कि हाईलाइट्स क्या है. सो ये आपको मेंस में भी काम में आएगा और प्री में भी शायद पूछ सकते हैं कि द हाईलाइट्स दैट ह्यूमन हैव नाउ सिग्निफिकेंटली अल्टर 75% ऑफ अवर प्लैनेट लैंड एरिया अबाउट अ क्वार्टर ऑफ स्पीसीज इन एसेस्ड प्लांट एंड एनिमल ग्रुप आर थ्रेटेंड. तो ये मे भी पूछ सकते हैं कि एग्जैक्टली ये किसका हाईलाइट, कौन से रिपोर्ट का हाईलाइटेड पॉइंट है, ठीक है. सो प्लीज गो थ्रू दिस ऑल कंटेंट, बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये. नेक्स्ट इज सुप्रीम कोर्ट रिफ्यूजेस टू एक्सटेंड BS4 डेडलाइन. सो सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज किया है टू एक्सटेंड BS4 डेडलाइन बिकॉज हमने जो BS4 के टारगेट्स है वो थोड़े से अचीव होना बाकी था, या फिर 1 April 2020 में हम वैसे भी BS6 हम लॉन्च करने वाले हैं या BS5 को हमने स्किप किया डायरेक्टली एंड 4 टू अभी डायरेक्टली 6 पे जम करके 6 इम्प्लीमेंट हो जाएगा April 1, 2020 से. सो ऑटोमोबाइल डीलर्स हैड अप्रोच द सुप्रीम कोर्ट फॉर द परमिशन ऑफ सेल एंड रजिस्टर व्हीकल्स फॉलोइंग द भारत स्टेज 4. सो भारत स्टेज 4 जो भी व्हीकल्स है स्टैंडर्ड इमिशन के, तो जितने भी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज है या डीलर्स है सो वो चाहते हैं कि इसको थोड़ा एक्सटेंड अगर करते हैं तो हमें BS6 प्रॉपरली अडॉप्ट करने आएगा बट द सुप्रीम कोर्ट हैज नाउ रिफ्यूज टू ग्रांट द परमिशन. सो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्या किया है, रिफ्यूज किया है. सो ये मे बी इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड द कोर्ट हैड इन 18 बैंड द सेल एंड रजिस्ट्रेशन ऑफ दीज व्हीकल्स बियॉन्ड द कट आउट डेट. सो कोर्ट ने ये एक्चुअली हुआ क्यों कि बिकॉज 18 में ही कोर्ट ने बताया गया था कि 1 अप्रैल से हम ओनली BS6 स्टैंडर्ड के व्हीकल्स अलाउ करेंगे फॉर द सेल. ओके, तो इसलिए यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज एक्स्ट्रा यहाँ पे एक्सटेंड करने के लिए परमिशन मांग रहे थे या फिर रिक्वेस्ट कर रहे थे बट दैट वॉज रिफ्यूज बाय द सुप्रीम कोर्ट. सो इसलिए ये पूरा डिस्कशन में है. तो देखो फिर मे बी यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है वॉट इज BS6 एक्सेट्रा एक्सेट्रा, BS4 क्या था एंड एक्सेट्रा. तो भारत स्टेज क्या होता है, द ऑटो इमिशन नॉर्म्स आर द स्टैंडर्ड विच आर एडॉप्टेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ नेशन टू चेक एयर पोल्यूटेंट्स रिलीज फ्रॉम द एनी इंटरनल कंबशन इंजिन इक्विपमेंट. जितने भी हमारे व्हीकल्स है उनसे जो रिलीज हो रहा है गैसेस, डिफरेंट गैसेस पोल्यूटेंट्स, सो उसको ट्रैक करने के लिए यहाँ पे हमने भारत स्टेज नॉर्म्स डेवलप किए एंड विच आर बेस्ड ऑन द यूरोपियन इमिशन स्टैंडर्ड्स एंड इट इज रोल आउट इन 2000. तो 2000 से जनरली हमने ये स्टार्ट किया था. सो BS1, 2, 3 अगर देखा जाए तो 2001, 2005 रिस्पेक्टिवली ये
हमने कवर किया था, द नॉर्म सेट द लिमिट फॉर द रिलीज ऑफ एयर पोल्यूटेंट्स सच एज नाइट्रस ऑक्साइड. ये इंपॉर्टेंट होगा कि कौन से पोल्यूटेंट्स को हमको लिमिट करना है. सो दैट आर द नाइट्रोजन ऑक्साइड एंड सेकेंड इज द कार्बन मोनोऑक्साइड, थर्ड इज हाइड्रोकार्बन, देन पार्टिकुलेट मैटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से गैसेस है इसमें. सो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड अगर देखा जाए तो कहाँ पे भी मेंशन नहीं है. सो ओनली नाइट्रस ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोकार्बन, पार्टिकुलेट मैटर एंड सल्फर डाइऑक्साइड. सो दीज नॉर्म्स आर एप्लीकेबल टू ऑल टू व्हीलर्स, यस, देन थ्री व्हीलर्स, फोर व्हीलर्स एंड कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स. सो ये किसके लिए अप्लाइड है? सो टू व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स, फोर व्हीलर्स एंड कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स. द हायर द नंबर गेट्स द स्ट्रिक्टर द भारत इमिशन नॉर्म्स गेट. सो यहाँ पे जितने भी सिटीज हो गए तो जहां पे व्हीकल्स के नंबर इंक्रीज होते हैं तो वहां पे ये नॉर्म्स और भी स्ट्रिक्ट किए जाएंगे. नेक्स्ट इज 16, द गवर्नमेंट डिसाइडेड टू स्किप BS4 इन अ फेवर ऑफ डिवाइसिंग अ मोर स्ट्रिंजेंट स्टैंडर्ड टू चेक राइजिंग पोल्यूशन फ्रॉम व्हीकल एग्जॉस्ट. सो BS5 हमने क्यों स्किप किया था? बिकॉज BS4 वैसे भी अभी 1918-19 में कंप्लीट हो रहा था, बट उससे भी BS5 के जो नॉर्म्स है तो वो इतना लिमिट नहीं कर सकते थे जितना BS6 लिमिट कर सकता है ओवरऑल पोल्यूशन. सो इसलिए हमें ये पोल्यूशन लिमिट करने के लिए हमने डायरेक्टली BS6 नॉर्म्स एक्सेप्ट किए या उसका कंपाइलेशन होगा. सो फाइनल डेडलाइन फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ BS6 नॉर्म्स वुड बी फ्रॉम April 2020. तो BS6 अभी होगा एंड उसमें क्या होगा, April 2020 से इम्प्लीमेंट हो जाएगा. सो नेक्स्ट इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन BS4 एंड BS6. सो मोस्टली देयर इज द डिफरेंस फॉर द सल्फर कंटेंट. इंडिया अडॉप्टेड Euro 3 इक्विवेलेंट और भारत स्टेज 3 फ्यूएल विद द सल्फर कंटेंट 350 ppm इन 2010 एंड दैट टुक 7 इयर्स टू मूव BS4. तो ऑलमोस्ट हमको 3 से 4 में आने के लिए 7 साल लग गए थे और जिसमें सल्फर कंटेंट हमको लिमिट करना था 350 ppm तक. एंड नेक्स्ट इज BS4 दैट हैड अ सल्फर कंटेंट ऑफ 50 ppm. मींस BS2 में अगर आप देखते हो, सॉरी BS3 में अगर आप देखते हो तो देयर आर, मतलब वहां पे सल्फर कंटेंट कितना था, 350. BS4 में कितना है, 50 ppm. एंड वही कंटेंट अभी हमको BS5 नहीं तो हम डायरेक्टली BS6 इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो उसमें कितना है, तो वही हमको देखना है. आगे देखते हैं. सो BS6 पेट्रोल डीजल कंटेंट जस्ट 10 ppm ऑफ सल्फर. और वही हमको एग्जैक्ट डिफरेंस क्या है वो देखना है, हाउ BS6 इज डिफरेंट फ्रॉम BS4. सो BS6 इज द इनकम्बेंट, BS4 इज दैट फॉर्मर कंटेंट ऑफ 5 टाइम्स लेसर सल्फर कंटेंट. मीन्स 50 ppm था तो अब कितना होगा, 10 इसको हमने रिड्यूस किया एज कम्पेयर टू द BS4. ठीक है, तो उतना याद रखना है आपको, BS6 में सल्फर कंटेंट कितना है, 10 ppm ओनली. देन ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, मीन्स नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रोड्यूस एज द रिजल्ट ऑफ कंबाइनेशन विल बी ब्रॉट डाउन बाय 70%. सो BS6 में नाइट्रस ऑक्साइड हम कितने परसेंट से कम करेंगे, 70% फॉर द डीजल वेरियंट and 25% for the petrol engine. So 70% for the diesel variant and 25% for the petrol engine. Next is particulate matter like PM2.5 and PM10 are the most harmful components, as you know, and the BS6 will bring the particulate matter diesel cars down by 80%. So almost phenomenal, agar dekha jaye, to 80% se PM2.5 and PM10 hum kar sakte, particulate matter hum 80% तक कम कर सकते. ये BS6 का एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. सो देखो तीन चीजें आती है यहाँ पे, सल्फर कंटेंट, देन नाइट्रस ऑक्साइड्स ऑफ द नाइट्रोजन, उसका डीजल एंड पेट्रोल में जो भी डिफरेंस है वो आपको देखना है, एंड थर्ड इज PM2.5 एंड PM10. ठीक है, तो ये डेफिनेटली हमको लेसर पोल्यूशन करने के लिए हेल्प करेगा, दैट इज BS6. सो वॉट विल चेंज आफ्टर द न्यू नॉर्म्स, ऑलरेडी हमने देख लिया कि कितना कम होगा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बट ये लंग डिसीज जो रेस्पिरेटरी रिलेटेड इश्यूज है तो वो डेफिनेटली हम कम कर सकते हैं, तो वो आपको देखना है. जो दिल्ली में ऑलरेडी इशू हो रहा है तो वो आपको चेक करना है. एंड इट ऑल्सो रिड्यूस द कार्बन मोनोऑक्साइड, अनबर्न हाइड्रोकार्बन, नाइट्रस ऑक्साइड, पार्टिकुलेट मैटर एक्सेट्रा. तो ऑलरेडी हमने ये देख लिया. नेक्स्ट इज द BS4 पेट्रोल विल हैव मिनिमल इम्पैक्ट, ठीक है, ऑन कार इंजिन. तो BS4 में अगर देखा जाए तो मिनिमम इम्पैक्ट था,
But BS6 compliant diesel engines include sophisticated electronic units. So यहाँ पे electronics means hybrid करने को हम करने के लिए हमें अभी emphasis रखना पड़ेगा, या फिर वहाँ पे mostly hybrid engines develop करेंगे, because इतना sulfur content normally हम engines को develop करके नहीं कर सकते, so that we have to develop hybrid engines. So next is यहाँ पे एक और important thing है, so that is रिसेंटली देखो तो इसके टारगेट एक अलग है. हाँ वही बोलना था मुझे कि अप्रैल 2020 से ये ऑल ओवर इंडिया BS6 हम एप्लीकेबल करने वाले, बट इसके पहले ऑलरेडी ये एप्लीकेबल हुआ है इन दिल्ली जहाँ पे क्रिटिकल सिचुएशन थी. तो वहां पे दिल्ली में अप्रैल 2018 बिकेम द फर्स्ट सिटी इन द कंट्री टू रोल आउट अल्ट्रा क्लीन भारत स्टेज 6 ग्रेड फ्यूल एंड बोथ पेट्रोल एंड डीजल ऑल्सो. तो हमने ऑलरेडी 18 में ये BS6 नॉर्म्स कहाँ पे एप्लीकेबल किए, तो दिल्ली में. तो उतना आपको याद रखना है. एंड वहां पे एक्चुअली देखा जाए तो दिल्ली में 12 NCR है, डिस्ट्रिक्ट है एंड इंक्लूडिंग द आगरा. तो ये आपको देखना है, ठीक है. सो ये 19 में एप्लीकेबल होगा अदर नियर बाय रीजन्स में. सो दिल्ली के ही नियर बाय उतना याद रखो बस, ठीक है. नेक्स्ट इज तो यहाँ पे हमने ये बस आप पॉज करके देख सकते हैं ये वीडियोस आपको जनरली सॉरी वीडियो आपको बस पॉज करना है एंड सम ऑफ द अदर की पॉइंट्स भी यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया. जितनी ज्यादा इन्फॉर्मेशन हो सकती है मैं उतनी प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको, ठीक है. बट वी कुड नॉट कवर एवरीथिंग इन डिस्कशन, सो आपको बस स्टॉप करके ये वीडियो कंटिन्यू करना है. सो नेक्स्ट इज और एक इसको एग्जेम्पशन होगा कि दैट इज देखो अभी तक हमने देखा टू व्हीलर थ्री व्हीलर्स एंड फोर व्हीलर्स के लिए सबके लिए एप्लीकेबल होगा, बट देयर इज वन एक्सेप्शन. सो एग्जेम्प्टिंग द आर्मर एंड अदर स्पेशलाइज्ड व्हीकल ऑफ इंडियन आर्म फोर्सेस पैरामिलिट्री फोर्सेस. तो ये जो रहेंगे जो फोर्सेस डिफेंस व्हीकल्स होगी तो उनके लिए एग्जेम्पशन होगा, ठीक है. और ये क्यों एग्जेम्पशन है, तो डेफिनेटली आपको खुद को ही सोचना है कि ऐसे एरियाज में ये व्हीकल्स होते तो वहां पे इतना ईजी नहीं है कि वैसे हम उसके इंजिन्स डेवलप करें या उसको हाइब्रिड डेवलप करें. सो इसके लिए उसको एग्जेम्पशन दिया. तो क्यों दिया है, यहाँ पे आपको दिया है वैसे भी आप स्टॉप करके वो भी देख सकते हो. सो और एक न्यूज थी जैसे BS6 फ्यूल सेस मे बी ऑन कार्ड्स, ठीक है. तो ये भी एक शॉर्ट न्यूज आई थी. तो एज इंडिया इज गेयरिंग अप टू स्विच ओवर द वर्ल्ड्स क्लीनेस्ट फ्यूल फ्रॉम 1 April 2020 मीन्स BS6 आर द मोस्ट क्लीनेस्ट कंसिडर्ड टू बी एज द मोस्ट क्लीनेस्ट फ्यूल norms. So oil marketing companies have made a representation to government to recover about 35,000 crore. So agar ye humko implement karna hai to hame wo engines develop karne ke liye almost 35,000 crore investment in upgrading their refineries to produce BS6 fuels. theek hai, to BS6 fuels ko humko agar upgrade karna hai to uske liye bahut zyada fund lagne wala hai. So oil marketing companies are upgrading its refineries to produce BS6 compliant fuels. Means हम refineries को भी हम upgrade करेंगे. And उसके लिए क्या होगा कि OMC plants means oil marketing companies are plans to recover this money by imposing a cess. तो हम cess लगाएंगे and उसके through हम ये money generate कर सकते which are tentatively required 35,000 crores. So उसका cess का कितना exactly होगा, that is 0.7 to 1 rupees on every liter of petrol and diesel. So both. So petrol and diesel pe. Jab aap purchase karoge every liter, to uske piche 0.7 to 1 rupees kiske liye jayega? So oil marketing company ke, yes. So jo unke upgrading hai, refineries upgrading hai, to uske liye cess humko dena padega. Theek hai? To upgrade its refineries. Oil marketing companies aap pe impose karenge. So, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि कितना एग्जैक्टली सेस जाएगा एंड ओनली पेट्रोल ओनली डीजल. ऐसे यूपीएससी पूछ सकते हैं एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स में, बस आपको याद रखना है इट इज फॉर द बोथ वन पेट्रोल एंड डीजल आल्सो. नेक्स्ट न्यूज इज NGT कॉल्स फॉर साइंटिफिक डिस्पोजल ऑफ फ्लाई ऐश, ठीक है. तो NGT ने और मतलब इस ये मंथ में बहुत सारा NGT आ रहा है, बट हमको देखना ही है. तो देखते हैं NGT ट्राइब्यूनल हैज डायरेक्टेड द थर्मल पावर प्लांट्स टू prompt step toward the scientific disposal of flash, means flash, fly ash, sorry.
तो फ्लाई ऐश जो होती है तो उसका एक प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए या फिर उसका प्रॉपर डिस्पोजल होना चाहिए. बिकॉज एज यू नो कि इंडिया की सबसे ज्यादा एनर्जी हम कहाँ से जनरेट करते हैं, तो थर्मल पावर प्लांट से. एंड वो थर्मल पावर प्लांट हमारे किस पे रन होते हैं, तो कोल पे. एंड कोल अगर देखा जाए तो बहुत हाई ग्रेड कोल इंडिया में नहीं है. जैसे एंथ्रेसाइट होता है तो दैट इज द हाईएस्ट ग्रेड कोल, बट उसकी कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होती है एंड फ्लाई ऐश वहां से लेस नंबर में इमिट होती है. बट हमारा कोल जो है वो कौन सा है, बिटुमिनस लिग्नाइट टाइप है, तो वहां से थोड़ा फ्लाई ऐश कंटेंट कंपैरेटिवली ज्यादा है, तो इसलिए इसका थ्रेट लंग डिसीज हो सकती है या ओवरऑल एयर पोल्यूशन के लिए वन ऑफ द इम्पोर्टेंट फैक्टर आता है फ्लाई ऐश. तो इसको सेटल डाउन करना ये हमारा काम है. एंड उसके लिए एनवायरमेंटल कंपेंसेशन भी होगा इफ एनी थर्मल प्लांट इज नॉट एबल टू डू सच measurements. So NGT bench said that the environment cannot be violated against statutory norms. Violation need to be visited sternly in the terms of enforcing the same, recovering compensation and prosecuting the violators. So whatever be the individual circumstances, it cannot be ground to disobey the law and to commit the criminal offense under the Water Act, Air Act and Environmental Pollution Act. Environmental Protection Act. So, जो भी इसको वायलेट करेगा तो उसपे प्रॉपर पेनल्टीज लगेगी, ठीक है, अंडर द वॉटर एक्ट, एयर एक्ट एंड एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. सो एनजीटी ने यह डिसीजन दिया है, तो इसका प्रॉपर डिस्पोजल, साइंटिफिक डिस्पोजल होना बहुत जरूरी है. सो नेक्स्ट इज द प्लांट्स टेक प्रॉम्प्ट स्टेप्स टू डिस्पोजल एंड कॉशियस फेल्यूर टू डू सो इट विल एंटाइटल अ पेनल्टी. सो देखते हैं नेक्स्ट. So, यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट देखना, इट्स एडेड द थर्मल पावर प्लांट्स मे टेक प्रॉम्प्ट स्टेप्स फॉर साइंटिफिक डिस्पोजल ऑफ फ्लाई ऐश इन अकॉर्डेंस विद स्टैट्यूटरी नोटिफिकेशन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट अंडर द प्रोविजन ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट रिक्वायरिंग 100% यूटिलाइजेशन एंड डिस्पोजल ऑफ फ्लाई ऐश. मीन्स ये 100% ऑफ फ्लाई ऐश का डिस्पोजल या फिर यूटिलाइजेशन जो है वो कौन से एक्ट के अंडर आता है, तो दैट इज कंप्लायंस बाय द एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट. So, as per the notification, fly ash can be used. So, इसका utilization करना है तो कहाँ पे कर सकते हैं हम? It's definitely construction activity होते हैं, bricks making होते हैं, roads में हम जहाँ पे road laying होता है, तो वहाँ पे हम उसको use कर सकते हैं, या फिर dividers पे embankment होता है, या वहाँ पे use कर सकते हैं, soil stabilization के लिए use कर सकते हैं, and even though we can landfill to reclaim low-lying areas like including backfilling वगैरह जो होता है. तो वहां पे हम कर सकते हैं उसको यूज. देयर आर मल्टीपल यूज, ठीक है, तो वो हम बाद में कुछ सेशंस में कवर करके लेंगे कि फ्लाई ऐश के यूटिलाइजेशन क्या-क्या हो. सो द नेक्स्ट थिंग इज फ्लाई ऐश इज बाय प्रोडक्ट ऑब्टेन फ्रॉम द बर्निंग पल्वराइज्ड कोल इन इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन ऑलरेडी. मतलब एक इन शॉर्ट देखते हैं हम. सो ड्यूरिंग द कंबशन मिनरल इंप्योरिटीज इन कोल, क्ले, फेल्डस्पार, क्वार्ट्ज एंड शेल फ्यूज इन सस्पेंशन. मींस ये सस्पेंड होते एयर में एंड फ्लो करते कंटिन्यूसली इन लॉन्ग डिस्टेंस. ये फ्लो हो सकते हैं. इवन तो आपने कार्बन सूट देखा होगा, आपके लिए होमवर्क है कि कार्बन सूट क्या होता है, तो वो आपको चेक करना है. एंड आर्टिक में कार्बन स्टेबिलाइजेशन या फिर कोल्ड स्टेबिलाइजेशन होने की वजह से कैसे मेल्टिंग अफेक्ट हुआ है, तो ये आपके लिए होमवर्क है थोड़ा सा, ठीक है. एज द फ्यूज मटेरियल राइज एंड इट कूल्स एंड सॉलिडिफाइज इन टू द स्फेरिकल ग्लासी पार्टिकल्स कॉल्ड फ्लाई ऐश. तो इसको हम फ्लाई ऐश बोलते हैं. फ्लाई ऐश ये जब कलेक्ट करते हैं इट इन फ्रॉम द एग्जॉस्ट गैस बाय इलेक्ट्रोलाइटिक प्रेसिपिटेटर्स और बैक फिल्टर्स, ठीक है. तो ये एग्जैक्टली क्या टेक्नोलॉजी है, तो वो आपको यहाँ पे दिया गया है कि एग्जैक्टली ये टेक्नोलॉजी से हम उसको स्टेबलाइज कर सकते हैं एंड कलेक्ट कर सकते हैं. सो ये फ्लाई ऐश के लिए बहुत एक इंपॉर्टेंट चार्ट होगा आपके लिए. सो प्लीज गो थ्रू दिस चार्ट. ये बहुत बड़ा चार्ट है वैसे तो दिया गया आपको. सो हम इसके सब सम ऑफ द की पॉइंट्स देखते हैं कि फ्लाई ऐश पार्टिकल्स में क्या क्या होता है. सो ऑक्साइड रिच एंड कंसिस्ट ऑफ सिलिका, एल्यूमिनियम, ऑक्साइड्स ऑफ आयन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, टॉक्सिक हेवी मेटल्स लाइक लेड, आर्सेनिक एंड कोबाल्ट कॉपर. सो देखो इतने सारे यहाँ पे कंटेमिनेंट्स होते हैं, तो वो आपको देखना है. एंड मेजर ऑक्साइड प्रेजेंस एल्यूमिनियम सिलिकेट, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड एक्सेट्रा. ठीक है, तो हेवी मेटल पोल्यूशन है, डायरेक्ट डिपोजिशन भी इसका मतलब पॉसिबल नहीं होता है कभी कभी. सो इसका यूज बहुत सारे यूज है, तो यू कैन गो थ्रू दिस. एंड सम ऑफ द लास्ट मस्ट बी मेंशन इन योर मेंस आंसर. इट आल्सो एनहांस द वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ऑफ द लैंड. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वाटर सिक्योरिटी के लिए. कि वाटर स्कार्स पे जैसे यूपीएससी का लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था मेंस में,
तो उसमें आप एक अलग सा सोल्यूशन यहाँ पे अगर देते हो तो यहाँ पे मस्ट आपको डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा कि थोड़े से एक्स्ट्रा मार्क्स तो पक्का आ जाएंगे. सो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ये इंक्रीज कर सकता है लैंड की. सो मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा. बाकी यूज तो आपको यहाँ पे प्रोवाइडेड है. प्लीज स्टॉप द वीडियो एंड नोट इट डाउन फॉर द बोथ पर्पजेस. लाइक प्रीलिम में कैसे क्वेश्चन बन सकता है, मेंस में क्वेश्चन तो यूज आते हैं तो मेंस में इंपॉर्टेंट होगा. सो इसके लिए पॉलिसी क्या है, द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट हैज मेड मैंडेटरी. तो याद रखना है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट मिनिस्ट्री हैज मेड इट अ मैंडेटरी टू यूज फ्लाई ऐश बेस्ड प्रोडक्ट्स इन ऑल कंस्ट्रक्शन प्लांट्स embankments work embankment works hoge and low lying land filling works within but kahan pe to within 100 km radius of thermal power station. to thermal power station jahan pe hoga to uske 100 km radius mein aapko compilation kiya ya yahan pe aapko mandatory kiya hai ki fly ash based product aapko use karna hai and mine filling activities jahan pe hoti hai to wahan pe 50 km radius pe आपको यूज करना है. ठीक है, तो प्लीज गो थ्रू दिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट इज अर्बन हीट आइलैंड. नेक्स्ट न्यूज इज अर्बन हीट आइलैंड. सो ये आपको शायद पता होगा, ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा कि अर्बन हीट आइलैंड क्या होता है. तो सिंपल है, जस्ट इमेजिन करो कि अर्बन एरिया है, बहुत डेंस ऐसा अर्बन एरिया है. आप कोई भी सिटी ले सकते हो, पुणे ले सकते हो, दिल्ली ले सकते हो, कोलकाता ले सकते हो या बैंगलोर होगा. तो इनके कंपेरिजन में आप सराउंडिंग रीजन या आउटस्कर्ट्स पे अगर जाते हो, यहाँ पे थोड़ा फॉरेस्ट है या आउट स्टेशन से, तो या फिर हम ऐसे बोल सकते कि थोड़ा नियर बाय यहाँ पे विलेज एरियाज है, तो वहां पे टेम्परेचर आपको विंटर में देखना डेफिनेटली फील होता है कि आप जितना सिटी के अंदर आते हो, कंक्रीट एरिया के पास आते हो, जितना सिटी डेंस सिटी के आसपास आते हो, तो उतना विंटर में नाइट में आपको टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा दिखता है. और जैसे आउटस्कर्ट्स में जाते हो आप वही टाइम, तो आपको थोड़ा सा कूलिंग इफेक्ट ज्यादा दिखता है. सो दैट इज द अर्बन हीट आइलैंड. सो स्टडी कंडक्टेड बाय आईआईटी खड़गपुर. तो आईआईटी खड़गपुर में देखो क्या स्टडी कंडक्ट किया है, कॉल्ड एंथ्रोपोजेनिक फोर्सिंग एक्सर्बेटिंग द अर्बन हीट आइलैंड इन इंडिया. ठीक है, तो आईआईटी खड़गपुर ने ये ऐसा कुछ स्टडी कंडक्ट किया है. सो अकॉर्डिंग टू दैट द अर्बन एरियाज आर कंपैरेटिवली वार्मर देन द सबर्ब एरियाज. तो जितने भी सबर्ब एरिया होते तो उनसे ज्यादा वार्म होते हैं. Next is the research was detailed and carefully analysis by the Urban Heat Island in India. So almost 44 major cities 2001 to 2017 16 साल का जो डेटा है उन्होंने वो कलेक्ट किया. एंड 44 मेजर सिटीज यहाँ पे, जैसे मैंने बताया कि जहाँ पे कंस्ट्रक्शन ज्यादा है या फिर डेंस पॉपुलेशन है, तो वहां पे ये कंस्ट्रक्ट यहाँ से ये डेटा कलेक्ट होता है मोस्टली. सो वो डिफरेंस उनको दिखाया कि अप टू 2 डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पे डिफरेंस हो रहा है. तो आप वहां से मतलब मेजर सिटी से बाहर जब जाते हो तब 2 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस आपको यहाँ पे दिख रहा है. एंड मोस्टली ये दिल्ली, मुंबई, जैसे मैंने कहा बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई, तो यहाँ पे ये आपको इजीली फील होता है. सो एग्जैक्टली अर्बन हीट पे ऑलरेडी मेंस में तो क्वेश्चन आके गया है. तो देखो ये क्या होता है. सो ये आप आउटस्कर्ट्स में जाते हो, लेफ्ट डायग्राम देखना है एंड राइट में देखना है. दिस इज द मोस्ट कंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिख रहा है या सिटी एरिया दिख रहा है. एंड लेफ्ट में देखो यहाँ पे थोड़ा सा ओपन एरिया दिख रहा है या विलेज एरिया बोल सकते हैं या सम ऑफ द लैंडस्केप एरियाज है वेयर डेवलपमेंट इज नॉट मच हैपेंड ओवर देयर. सो रूरल रीजन्स हैव लार्जर इवेपोट्रांसपिरेशन रेट्स होता है, ओपन स्पेस होता है, रिफ्लेक्ट होती है सोलर एनर्जी यहाँ से, या मोस्ट ऑफ द ट्रीज बहुत है या वाटर एरियाज होते हैं. तो यहाँ से एल्बेडो शायद आपने सुना होगा. अगर नहीं भी सुना है या नहीं पता है तो याद रखना एल्बेडो मीन्स नथिंग बट द रिफ्लेक्शन रेट ऑफ द सन रेज. तो जितना रिफ्लेक्ट होगा वो होगा एल्बेडो. ठीक है, तो उतना याद रखना है आपको. तो एल्बेडो जनरली अगर आप सिटी एरिया में देखते हो तो बिकॉज ऑफ द कॉन्क्रीट एरियाज या सिटी एरियाज की वजह से एल्बेडो यहाँ पे कैसा होगा, लोअर होगा. एंड एब्जॉर्प्शन देखो एल्बेडो लोअर है, दैट मीन्स रिफ्लेक्शन इज यस एल्बेडो लोअर मीन्स रिफ्लेक्शन यहाँ पे क्या होगा, लिमिट किया जाएगा. तो एब्जॉर्प्शन जब ज्यादा होगा यहाँ पे तो एब्जॉर्प्शन सिटी एरियाज में ज्यादा है, मीन्स यहाँ पे एल्बेडो कम है, उतना याद रखना है. और अगर वही आप जाते हो थोड़ा सा लाइक स्नो एरियाज देखो, सो स्नो एरियाज द बेस्ट एग्जाम्पल, यहाँ पे रिफ्लेक्शन ज्यादा है तो एल्बेडो क्या होगा यहाँ पे, कम होगा. ठीक है, तो उतना याद रखना है आपको कि जनरली
स्नो एरियाज में यहाँ पे रिफ्लेक्शन ज्यादा होगा. सो सिटीज हैव द लेस इवेपोरोट्रांसपिरेशन, बिल्डिंग होते हैं, ट्रैप्स होते हैं, सोलर रेडिएशन से यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं. तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा कि हीट नाइट टाइम में एक्सट्रैक्ट होती है, एंड सो दैट यहाँ पे आपको टेम्परेचर ये थोड़ा कंपेरेटिवली दीज एरिया से टेम्परेचर यहाँ पे आपको ज्यादा दिखेगा, प्लस ही दिखेगा 3 to 2 degrees Celsius से. सो टेम्परेचर इन द अर्बन एरियाज आर ऑफन अ फ्यू डिग्री वार्मर देन द रूरल सराउंडिंग इट. ठीक है, सो ये क्यों होता है, तो डिक्लाइन इन ग्रीन कवर, रैपिड अर्बनाइजेशन, एनर्जी इंटेंसिव एक्टिविटीज एंड कंक्रीट स्ट्रक्चर. तो अर्बन हीट आइलैंड्स देखो ये जनरल ग्राफ शो करते हैं कि आप बहुत इंपॉर्टेंट या सिटी एरिया में हो, अगर हो यहाँ पे डाउनटाउन जिसको बोलते हैं कि जो मेजर सिटी एरिया होता है, एंड जैसे बाहर आप जाते हो तो उसको सबब एरिया बोलता है या फिर आउटस्टेशन बोलते हैं. ठीक है, तो वहां पे टेम्परेचर का ग्राफ देखो यहाँ पे इंक्लाइन हो रहा है, और वही आप जैसे बाहर जाओगे यहाँ से तो वो डिक्लाइन मोड पे आपको यहाँ पे शो हो रहा है. ठीक है, सो दैट इज द अर्बन हीट कंसेप्ट. नेक्स्ट इज रीजन क्या है इसके, तो फर्स्ट इज द इंक्रीज यूज ऑफ मैन मेड मटेरियल इंक्रीज एंथ्रोपोजेनिक हीट प्रोडक्शन. नेक्स्ट इज व्हेन हाउस शॉप्स एंड इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स आर कंस्ट्रक्टेड क्लोजर टू ईच अदर. ठीक है, तो जितने भी ईच अदर के क्लोज हो गए मतलब आसपास हो गए तो उतना ज्यादा वो वहां पे सन रेज ट्रैप करेगी दिन भर, और रात में धीरे धीरे एक्सट्रैक्ट होगा. सो इसलिए ये यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा होगा. नेक्स्ट इज बिल्डिंग मटेरियल आर यूजुअली वेरी गुड एट इंसुलेटिंग और होल्डिंग हीट. जैसे मैंने अभी कहा आपको कि एल्बेडो आपको थोड़ा सा देखना है बिकॉज हम उतना टाइम नहीं हमारे पास कि हम पूरी कंसेप्ट यहाँ पे एक्सप्लेन करें. हम लगा तो बाद में कुछ ज्योग्राफी के सेशंस अपलोड करेंगे तब आपको यहाँ पे और क्लियर होगा. ठीक है, बट तब तक आपको ये खुद देखना है. सो दीज इंसुलेशन मेक द एरियाज अराउंड द बिल्डिंग वार्मर. ठीक है, तो जितने भी बिल्डिंग एरियाज है उसकी वजह से वार्म होता है. And lack of such evapotranspiration in the city leads to the city experiencing higher temperature than the surrounding. ठीक है, तो ये पूरा आपको पढ़ना है. Please stop that video. अगर आपको थोड़ा fast लग रहा है तो बस stop करके आपको ये पूरा यहाँ पे read out करना है. Then effects क्या होते हैं, तो इस पर definitely ये आपको mains में काम में आएगा. The health effects होते हैं due to heat waves apart from the pollution etc. तो heat waves भी यहाँ पे affect होती है, या फिर आप generally बोल सकते हो कि यहाँ पे हीट क्रैम्स आ सकते हैं, स्लीप डिप्रिवेशन हो सकता है, इंक्रीज मॉर्टेलिटी रेट यहाँ पे अफेक्ट होती है जितनी हीट ज्यादा होगी. एंड नेक्स्ट एक होता है कि फॉर एग्जांपल नेटिव स्पीसीज जहाँ पे होती है या सम ऑफ द स्पीसीज है तो उनको ये उनके लिए ये क्लाइमेट चेंज है तो उनपे ये ज्यादा अफेक्ट होगा. जैसे कि आप बोलते हैं कि जितना भी रिवर होगी तो नियर बाय सिटीज में जो रिवर है तो वो अगर वार्म होती है, जितना वाटर यहाँ पे आ रहा है तो कंपेरेटिवली वो वार्मर होगा. एंड ऐसे वार्म वाटर में वो एक्वेटिक जो एलिमेंट्स है या स्पीसीज है सो वो कितना इवॉल्व कर सकते हैं इसमें या कितना सस्टेन कर सकते हैं वो थोड़ा मुश्किल होता है, या फिर उनका नंबर भी कम हो सकता है. एनर्जी बिल ये थोड़ा अलग से देख सकते हैं कि हमें पता है कि हाई एनर्जी बिल्स भी आ सकते हैं एसीज वगैरह की वजह से, वो भी एक आप दे सकते हो अलग सा पॉइंट. एंड नेक्स्ट इज टू कंट्रोल एंड मिटिगेट. सो आपके लिए ये थोड़ा सा देखना है आपको कि इंक्रीज इन द अमाउंट ऑफ वेजिटेशन मीन्स आपको थोड़ा प्लांटेशन करना पड़ेगा. जैसे हमने रिसेंटली मियावाकी एक अफॉरेस्टेशन मेथड लास्ट आई थिंक जनवरी के करंट अफेयर्स में देखा था. सो जापान से ये मॉडल लिया था हमने. तो ऐसे कुछ यहाँ पे मिटिगेशन अलग से दो. सो जब आप कुछ अलग यहाँ पे आंसर में दो देते हो मेथड्स जो इंटरनेशनल टच है आपका या फिर द हिंदू प्रॉपरली रीड किया है, ऐसे अगर एग्जामिनर को अगर समझता है आपके आंसर्स के थ्रू सो डेफिनेटली देखो आपके प्लस टू प्लस थ्री मार्क्स तो डेफिनेटली हो ही जाएंगे. ठीक है, तो इंक्रीज इन द अमाउंट ऑफ वेजिटेशन ये तो सब भी लिखने वाले अफॉरेस्टेशन करो सिटीज में, बट आपको एक लिखना है अलग से कि दैट इज मियावाकी अफॉरेस्टेशन मेथड. ये अगर आप इंप्लीमेंट करते हो अलग से आंसर में लिखते हो तो देखो थोड़ा तो प्लस यहाँ पे होना ही है. बाकी ये सब मेथड से आपको बस थोड़े से रीड आउट करना है एंड सम ऑफ द वे फॉरवर्ड आपको देना है. यहाँ पे रिफ्लेक्टिव रूफ होते हैं, हम एक आगे इमेज देखेंगे वहां से इन शॉर्ट में बता सकते हो. बाकी आपको ये स्टॉप करके सब पढ़ना ही है. सो ये आप डायग्राम देख लेना कि सन शेडिंग हो सकता है बिकॉज जितना सनरेज एब्जॉर्ब हो रही है तो वो एक रीजन हमने यहाँ पे बताया कि हाईएस्ट एल्बेडो अगर देखा जाए मींस सॉरी लोएस्ट एल्बेडो मींस यहाँ पे हीट ज्यादा होगी. तो लोएस्ट एल्बेडो कहाँ पे होगा, तो ये एरियाज में मींस अर्बन एरियाज में. तो लोएस्ट एल्बेडो मींस हाईएस्ट
एब्जॉर्प्शन ऑफ द सन रेज. और इसको अगर हमको कम करना है तो हम क्या कर सकते हैं कि कंक्रीट का यूज कम करें. सो ग्लासी नेचर रख सकते हैं कि ग्लास का यूज यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं, या लाइट सरफेस कर सकते हैं कि जितना व्हाइट सरफेस होगा उतना रिफ्लेक्शन ज्यादा होगा. सो सो दैट यहाँ पे हाई एल्बेडो होगा, बराबर है, लाइट सरफेस हाई एल्बेडो. जैसे स्नो का हमने देखा कि स्नो इज व्हाइट, वेरी व्हाइट इन कलर. सो तो तब क्या होगा, इसका एल्बेडो हाई होगा. वही इस पे कार्बन शूटिंग होता है या ब्लैक कलर आ जाता है तो वो एब्जॉर्ब करेगा. सो लो एल्बेडो मीन्स एब्जॉर्प्शन ज्यादा और टेम्परेचर इंक्रीज होगा. सो लाइट सर्फेस हमको रखना है. एंड डिस्ट्रिक्ट हीटिंग एंड कूलिंग ऐसे कुछ टेक्नोलॉजी होगी, या रूफ टॉप वेजिटेशन. तो जहां पे सनरेज ज्यादा हिट होते हैं तो इट्स लाइक की 12 to 4, ये सबसे हाईएस्ट टेरिस्ट्रियल हीटिंग टाइम होता है. तो 12 टू 4 जितना भी सनरेज जहां पे ज्यादा हिट होगी वो अपार्टमेंट्स में या वो बिल्डिंग्स में, तो वो एरिया हम उसको रूफ टॉप वेजिटेशन कर सकते हैं या उसको प्लांटेशन के अंडर ला सकते हैं. नेक्स्ट इज सोलर एंड विंड पावर्स. ऐसे हम कुछ डेवलप कर सकते हैं यहाँ पे कि उसके बोथ पर्पज सॉल्व हो गए, कि आप प्लांटेशन नहीं तो फिर ये सोलर एनर्जी पावर प्लांट्स अगर एस्टेब्लिश करते हो तो उसका शेडिंग भी होता है एंड सेकंड पर्पज इज एनर्जी भी जनरेट होती है. देन उसके बाद यहाँ पे एयर कॉरिडोर से एक मुझे इम्पोर्टेंट लगता है कि जितना बड़ा रोड होगा बिटवीन, स्पेसिंग जितना ज्यादा होगा तो उतना एयर फ्लो ज्यादा होगा. एंड जितना एयर फ्लो यहाँ पे ज्यादा होगा तो उतनी हीटिंग यहाँ पे कम होगी. सो एयर कॉरिडोर्स इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट मिटिगेशन मेथड. देन इजी पब्लिक ट्रांसपोर्ट एक्सेस, वाटर सर्फेस एक क्रिएट कर सकते हैं हम, ठीक है. तो ये भी एक अलग पॉइंट है, ये भी आपको देना है. देन सर्फेस विथ वाटर रिटेंशन कैपेसिटी, ओपन ग्रीन स्पेस है ना, एंड प्रोसेस एंड बिल्डिंग हीट रिकवरी. तो ये सब आपको सोल्यूशन यहाँ पे दिए गए. सो अगर ये आप इतना अच्छा डायग्रामेटिकली एटलीस्ट थोड़ा बहुत इसमें से अगर रिप्रेजेंट कर सकते हो एग्जाम में, सो ये मेंस में बहुत अच्छे मार्क्स देगा आपको. नेक्स्ट इज सॉरी द नेक्स्ट इज नेक्स्ट न्यूज इज पॉलीथीन बैग्स नॉट टू बी यूज्ड. अब एक्चुअली पॉलीथीन ऐसे नो पॉलीथीन बैग्स फॉर द सैपलिंग इन नर्सरीज, ठीक है. तो ऐसे आया था ये न्यूज में, बट हमको ये देखो द हिंदू में एग्जैक्टली ऐसे दिया था. तो ये जो पार्ट दिख रहा है तो यहाँ से कुछ क्लियर नहीं है. एक्चुअली पॉलीथीन के लिए बहुत मेजरमेंट्स इंडिया या स्टेट ने ऑलरेडी ले चुके हैं, बट मेजर देखो आप एज अ एस्पिरेंट या आप जब थोड़ा सा स्टडी जब करते हो ना तब आपको ये थोड़ा फोकस करके पढ़ना है. तो सैपलिंग के लिए बताया गया यहाँ पे कि जो फॉरेस्ट या सॉरी अफॉरेस्टेशन हम करते हैं या कोई भी क्रॉप होता है, वेजिटेशन होता है या प्लांट होते हैं, तो उनके जो सैपलिंग्स होते हैं, सो दीज वन, ठीक है. तो ये सैपलिंग्स के लिए यहाँ पे पॉलीथीन यूज नहीं करेंगे, ठीक है. तो दैट वॉज द न्यूज. तो ये न्यूज है एक्चुअली, ठीक है. द पॉलीथीन ग्रो बैग्स यूज टू प्लांट सैपलिंग इन नर्सरीज विल नो लॉन्गर बी अलाउड इन गवर्नमेंट अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट, ठीक है. तो इनको अभी जैसे आपको पता है कि बॉर्न चैलेंज एक्सेप्ट करना है, देन वेस्टलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम हम चल रहा है हमारा, या जितने भी वेस्टलैंड है उनको रिकवर करना है. हम बहुत सारे अफॉरेस्टेशन के प्रोग्राम इंडिया रिसेंटली लॉन्च कर चुका है एंड उसको इम्प्लीमेंट भी सक्सेसफुली कर रहा है. सो ये इम्पोर्टेंट हो सकता है कि ऐसे प्लांट सैपलिंग जो होते हैं तो वो प्लांट सैपलिंग के लिए अगर हम इतना पॉलीथीन यूज करेगा सो वो बायोडिग्रेडेबल नहीं होगा. तो यही बताया फॉरेस्ट एडवाइजरी कमिटी, विच इज एन एपेक्स बॉडी दैट डिसाइड्स ऑन परमिटिंग द फेलिंग ऑफ ट्रीज इन फॉरेस्ट एंड इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज. सो रिकमेंडेशन दैट द स्टेट होगा या यूटी होगा, सो उनके जो भी एडमिनिस्ट्रेशन कंपेंसेटरी अफॉरेस्टेशन जो प्रोग्राम है तो वहां पे हम ये सैपलिंग के लिए नर्सरीज में जो सैपलिंग्स होते हैं तो उनके लिए पॉलीथीन यूज नहीं करेंगे. तो वो बोलते हैं कि आप अल्टरनेटिव बायोडिग्रेडेबल बैग्स आपको रिप्लेस करना है विद दिस पॉलीथीन बैग्स. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सो जस्ट गो थ्रू दिस की फॉरेस्ट एडवाइजरी कमिटी क्या होता है एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है. तो ये सैपलिंग्स को हमको रिप्लेस करना है. सो सिमिलर इनिशिएटिव बाय ऑलरेडी टेकन बाय द गवर्नमेंट दैट बाय द सेंटर इन 2016 दैट इज बैंड बाय द प्लास्टिक बैग्स हैविंग अ थिकनेस ऑफ लेस देन 15 माइक्रॉन्स. तो 15 माइक्रॉन्स से जिनका लेस होगा थिकनेस तो उनको ऑलरेडी सेंटर ने बैन कर दिया 2016 में. सो अंडर द रिवाइज प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स द सेवरल स्टेट हैव अनाउंस्ड अ बैन ऑन पॉलीथीन बैग्स एज वेल एज अ सिंगल यूज प्लास्टिक. तो बहुत सारे ऐसे स्टेट्स है जैसे लाइक सिक्किम वगैरह होगा या नॉर्थ ईस्ट के सम ऑफ द स्टेट्स है कि जहां पे सिंगल यूज प्लास्टिक भी उन्होंने बैन कर दिया एंड पॉलीथीन बैग्स भी ऑलरेडी बैन कर चुके हैं.
तो प्लीज गो थ्रू दिस कि कौन से स्टेट में ये बैन किया है, 50 माइक्रोन्स क्या होता है, माइक्रोप्लास्टिक क्या होता है, मैक्रोप्लास्टिक क्या होता है. आई थिंक हमने ये दिसंबर के करंट अफेयर्स के न्यूज में ऑलरेडी कवर्ड किया. सो नेक्स्ट न्यूज इज इंडियन पेंट टर्टल. सो आई थिंक वी हैव टू डिस्कस दिस पार्ट इन नेक्स्ट सेशन. लास्ट सेशन हमारा होगा तो जिसमें हम ये पेंट टर्टल डिस्कस करेंगे. उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट है कि दैट इज एडिक्वेट वाटरिंग कावल टाइगर रिजर्व, ये डिस्कशन में था. तो कावल टाइगर रिजर्व के बारे में हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे. देन सुंदरबंस एंड क्लाइमेट चेंज, तो उसके लिए कुछ रिपोर्ट आया था कि मॉनसून इन सुंदरबन लाइकली टू गेट लॉन्गर वार्म क्लाइमेट्स. ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. हाईवे थ्रेटन्स टेरिटरी अरुणाचल प्रदेश, तो पक्के टाइगर रिजर्व ये थोड़ा डिस्कशन में था. तो ये हम थोरली देखेंगे क्या है क्या नहीं. ऑलिव रिडले टर्टल, सो सम ऑफ द इम्पोर्टेंट न्यूज हम नेक्स्ट सेशन में कवर करेंगे. एंड दैट इज गोइंग टू बी द लास्ट सेशन फॉर द फेब्रुवरी, बिकॉज फेब्रुवरी में थोड़े से ज्यादा न्यूज है. तो इसलिए हम उसको थोड़े तीन पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करने वाले, बिकॉज जितना लॉन्गर वीडियो होगा तो उतना में भी आपको अंडरस्टैंडिंग होगा. तो आप थोड़े थोड़े न्यूज करके हम तीन पार्ट्स में उसको कवर करेंगे. ठीक है, तो लास्ट पार्ट में हम फेब्रुवरी कंप्लीट करेंगे. ओके, थैंक यू.